अमेजिंग फैक्ट अबाउट एनिमल्स। नंबर 1, दोस्तों आपने छिपकली तो बहुत देखी होंगी, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि ड्रैको नाम की ये छिपकली कुछ दूरी तक उड़ भी सकती है। नंबर 2, पोलर बियर को दुनिया का सबसे दुखी जानवर कहा जाता है, क्योंकि इसके चेहरे पर कभी न खत्म होने वाली उदासी छाई रहती है। नंबर 3, दोस्तों हम सब तो जानते ही हैं कि ज्यादातर चिड़िया घोंसला बनाकर रहती हैं, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सबसे जहरीले सांपों में से एक माने जाने वाला किंग कोबरा भी घोंसला बनाकर रहते हैं। नंबर 4, चिंपैंजी की उंगलियां और मानव की उंगलियां दिखने में लगभग सेम ही होती हैं। नंबर 5, दोस्तों हम सबने जिराफ को कहीं न कहीं तो देखा ही होगा, जो अपनी लंबी गर्दन के लिए प्रसिद्ध है। लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जिराफ की जीभ इतनी लंबी होती है कि वह अपनी जीभ से अपने कान साफ कर सकता है।